नेक्स्ट आइएगा 32 AD पर। मैं अभी दोबारा 32.12A पर आऊंगा, लेकिन अभी मैं 32 AD पर जा रहा हूं सर। आप देखेंगे तो पिछले दो या तीन अटेम्प्ट के अंदर लगातार क्वेश्चन सर 32 AC पर भी आए हैं, ठीक है। और अब ये उसका एक नया संस्करण जारी हो गया 32 AD, ठीक है। एंड 32 AD इज एप्लीकेबल फॉर 4 states, ठीक है। इसमें इन्होंने आंध्र प्रदेश ले लिया सर, बिहार ले लिया, तेलंगाना ले लिया और वेस्ट बंगाल ले लिया। इन 4 state में, वो भी सर सारे नहीं है सर, इसमें कुछ बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट जो सरकार नोटिफाई करेगी उनको कवर किया, बिकॉज द गवर्नमेंट वॉन्ट टू प्रमोट दोज एरिया फॉर फर्दर डेवलपमेंट। सो द गवर्नमेंट हैज सेड दैट ऑन द सेम प्लेटफॉर्म ऑफ सेक्शन 32 AC वेयर वी यूज टू प्रोवाइड यू इन्वेस्टमेंट अलाउंस, वी विल गिव यू 15% इन्वेस्टमेंट अलाउंस प्रोवाइडेड यू इन्वेस्ट इन टू प्लांट एंड मशीनरी विच इज यूज फॉर मैन्युफैक्चरिंग पर्पजेस। प्लांट एंड मशीनरी डेफिनेशन इज सिमिलर टू वॉट वी रीड इन सेक्शन 32.12A। So this 15% is in addition to the depreciation which we claim either under section 32.11, 32.12, 32.12A, etc. The feature of comparison between 32 AC and 32 AD is there a minimum investment greater than 25 crore was required. Here there is no stipulation. 32 AC was available to the companies only, whereas this particular section provides the benefit to all the associates. So that is an advantage here. Otherwise, all the conditions are same, which you may take care about. Now, I connect it to the provision of 32.12A. In 32.12A, what has been further said, that in the backward districts, which are notified districts of these 4 states, if you claim 32 AD, you are also entitled to claim 32 subsection 1 clause 2 additional depreciation, which will be 35%. Whereas the normal rate of additional depreciation is, so now you tell me whether this additional 35% which you are claiming there would be reduced in computation of the WDV for the coming years or not? 100%. Because what we claim as depreciation is reduced in the WDV, but what we claim as investment allowance is not reduced in the WDV. So I hope the matter is clear. You may attempt it. I go further, sir. 36, subsection 1, clause 3. Section 36, subsection 1, clause 3. Sir, section 36, subsection 1, clause 3 deals with the deduction of interest on borrowed capital. Okay. Now, nothing too much has been done, but an important amendment to remove the kind of dispute or the kind of interpretation which was happening to be there. Let's assume that there could be 3 propositions under which you put your money into certain project, you put your money into certain assets, plant and machinery, etc. And we all know that section 43 subsection 1 specifically provides that any prior to an asset is put to use is to be capitalized. And asset after the put to use period, any interest pertaining thereof is to be charged to the revenue. So the classification goes, is it a new business or is it an existing business? Is it an existing business an extension और नो एक्सटेंशन? कि हमारे पास सर 120 टन का सीमेंट का प्रोडक्शन का प्लांट है, हम इसको फर्दर 150 टन पर ले जा रहे हैं, तो 30 टन कैपेसिटी बढ़ाने के लिए मेरे को और प्लांट एंड मशीनरी लगाना पड़ा। दूसरा, मेरे पास में 120 टन का प्लांट का कैपेसिटी है, इस 120 टन में 20 टन की कैपेसिटी बिल्कुल खराब हो गई, अब मेरे को उसके लिए नई प्लांट एंड मशीनरी लगानी पड़ेगी। और जब मैं नया ही कोई पर्टिकुलर काम शुरू कर रहा हूं तो सर बिल्कुल बात क्लियर ही है। So what was the clarity in the law that when you establish a new business, before put to use has to be capitalized. When in an existing business you do the extension, before put to use has to be capitalized. But this matter was not clear, so some were doing yes, some were saying no, and it was not a restricted practice. Aap chahte to apni existing capacity ke andar, maintenance ke andar, agar plant and machinery laga rahe hain ya koi bhi asset put to use se pehle ka kar rahe hain aur us par aapko vyaj lag raha hai, आप चाहते तो सर उसको 36.13 में क्लेम कर लेते, और चाहते तो आप उसको एक्चुअल कॉस्ट में ले जाकर डेप्रिशिएशन क्लेम कर लेते। एंड द गवर्नमेंट विद दिस पर्टिकुलर अमेंडमेंट विच इज मेड बाय द फाइनेंस एक्ट 2015 हैज क्लेरिफाइड, नाउ इट इज स्ट्रेट जैकेट फॉर्मूला, एनी एसेट विच हैज नॉट बीन पुट टू यूज मेड बी फॉर द एग्जिस्टिंग बिजनेस एक्सटेंशन नॉन एक्सटेंशन और फॉर अ न्यू बिजनेस, any interest for the period prior to put to use is not allowable under 36.13, and hence the same would be added as the part of the cost of that. Okay, so aisa agar aapko question aa jave, aur aapko kaise question aata hai sir, P&L ke andar ek P&L bana kar ke dega,
उसमें आपको इंटरेस्ट बोलेगा, नीचे बोलेगा दिस इंटरेस्ट इंक्लूड्स रुपीज 2 लाख पेड इन रिस्पेक्ट ऑफ एन एसेट फॉर अ पीरियड प्रायर टू एसेट पुट टू यूज बट सच एसेट वॉज नॉट इन्वॉल्व और वॉज नॉट पुट टू यूज इन रिस्पेक्ट ऑफ एक्सटेंशन और अ न्यू बिजनेस। तो सर फिर अगर पुरानी इंटरप्रिटेशन ध्यान है तो आप 2 लाख को क्लेम होने दो, लेकिन नई इंटरप्रिटेशन की वजह से आप उस 2 लाख को पीएनएल से निकालोगे, डेप्रिसिएशन में अगर कैलकुलेशन दे रखी है तो वहां ले जाकर जोड़ोगे एंड अकॉर्डिंगली यू विल बी एंटाइटल्ड टू क्लेम द डेप्रिसिएशन। इज इट क्लियर सर? मैं आगे चलता हूं इसके बाद में। अब सर सुनिएगा, इसके बाद में एक हमारे पास में 36 सबसेक्शन 1 क्लॉज 18 और इंसर्ट हुआ है, उसमें बोला सर ये जो कोऑपरेटिव सोसाइटी जो शुगर केन परचेस करती है उसका डिडक्शन उनको मिलेगा। आई डोंट नो कि पहले क्यों नहीं मिलता था, मिलेगा ऐसी कोई बात ही नहीं है, दैट इज अ रॉ मटेरियल फॉर देम, सेक्शन 37 है ही। अब चलते हैं सर सेक्शन 47 पर। अब 47 को सर मैं फिर से कनेक्ट करूंगा सेक्शन 9 सबसेक्शन 1 क्लॉज 1 से। सुनिएगा सर, आपने मेरे साथ 9 सबसेक्शन 1 क्लॉज 1 के एक्सप्लेनेशन 5-6 के थ्रू ये सीखा कि अगर इंडिया से बाहर कोई एसेट ट्रांसफर होती है, नॉन रेजिडेंट टू नॉन रेजिडेंट के बीच होती है, लेकिन वो अपनी सब्सटेंशियल वैल्यू इंडिया से डिराइव करती है, तो ऐसा ट्रांजेक्शन इंडिया में टैक्सेबल हो जाए। लेकिन सर हम सब जानते हैं कि सेक्शन 47 के अंदर ऐसी व्यवस्थाएं हैं कि जब अमालगमेशन और डीमर्जर को प्रमोट करने के लिए सरकार ने स्पेसिफिक एग्जम्पशन के क्लॉजेस दे रखे, सो इट मे हैपन कि सर इंडिया से बाहर ए कंपनी बी कंपनी के अंदर मर्ज हो जावे और सी कंपनी जो कि इंडियन कंपनी डी के अंदर इंटरेस्ट होल्ड करती है इसके शेयर इस मर्जर के अंदर चले जाए, और क्योंकि सी कंपनी के शेयर मर्जर में ए टू बी के बीच में कन्वर्ट हुए, सी का अस्तित्व भी वही है, डी का भी वही है, शेयर होल्डिंग भी वही है, लेकिन सी का पेरेंट बी हो गया, तो ये ट्रांजेक्शन प्राइम ऑफ एसआई सर एक्सप्लेनेशन 5 रेड विद 6 की वजह से सी सब टैक्सेशन होने वाला है। लेकिन जेन्युइन बिजनेस नीड को ध्यान में रखते हुए गवर्नमेंट ने यह बोल दिया कि 47 के अंदर 2 क्लॉजेस सर सरकार ने इंसर्ट किए, आइएगा 6AB और 6CC, ये 2 हैं सर, 6AB और 6CC। 6AB ये कहता है सर अगर अमालगमेशन हो गया और ऐसे अमालगमेशन में, अब ध्यान दीजिए इसका, इसमें अमालगमेशन हो गया, ऐसे अमालगमेशन में ए के कम से कम 25% शेयर होल्डर बी में चले जाएं, और ये पर्टिकुलर ट्रांजेक्शन जिस कंट्री में हुआ वहां पर इस ट्रांजेक्शन पर कैपिटल गेन टैक्स सरकार ने नहीं लगाया हो तो भारत सरकार ने भी उस ट्रांजेक्शन को छोड़ दिया, ठीक है। तो ऐसा तो हम जनरली समझते ही आए हैं कि अमालगमेशन में इंडिया से बाहर 2 फॉरेन कंपनी, अब इसी को कैसे समझते थे अपन पहले, मान लीजिए सी इज एन इंडियन कंपनी और इस इंडियन कंपनी के शेयर ए के पास है और बी के पास है, पहले हम क्या समझते थे सर, ए ने बी को, बी के अंदर मर्जर हुआ और इंडियन कंपनी के शेयर इससे इसमें चले गए तो ट्रांजेक्शन वैसे तो टैक्सेबल है, डायरेक्टली दिख ही रहा है, लेकिन 47 के एग्जम्पशन की वजह से एग्जम्प्ट होता है। अब उसको एक कदम और आगे तक ले जाना था क्योंकि ये सी सब्सटेंशियल वैल्यू डिराइव कर रहा है डी से, तो देन इन दैट केस ये ट्रांजेक्शन टैक्सेबल हो सकता था। अब इन्होंने क्या बोल दिया सर, ये यदि इस तरीके का अमालगमेशन है, पहले जैसी शर्तें पूरी हो रही है सर 25%, देखिए सर अमालगमेशन में सरकार 25% मांगती है विदेशी केस में और डी मर्जर में सर 75% मांगती है, तो यही बात डीमर्जर में लागू कर देता हूं, यदि ये कंपनी खुद को स्प्लिट कर देती है, एक ए में रहती है और एक ई बन जाती है और ई में सी के शेयर दे देती है, ई में, अब मैं बी वाली बात नहीं करूंगा सर, ये कंपनी ए तो बनी रहती है और खुद को डीमर्ज करके ई में और एक फॉर्मेट में रिजल्टिंग कंपनी बना देती है और सी की जो शेयर होल्डिंग है सर वो ई में डाल देती है, तो देन इन दैट केस ऐसे ट्रांजेक्शन पर भी इंडिया में टैक्स नहीं लगेगा, प्रोवाइडेड दैट कि कम से कम इस कंपनी के 75% शेयर होल्डर यहां चले गए हों और इस ट्रांजेक्शन पर उस कंट्री में जहां ट्रांजेक्शन हुआ टैक्स लायबिलिटी नहीं लगा, बस इतना सा हमारे को समझने का जरूरत है सर। तो क्लॉज 6AB और क्लॉज 6CC, ठीक है, ये दोनों चीजें आप ध्यान रखिए, अगर आपको एग्जाम में क्लॉज नहीं ध्यान रहे आपको ये ध्यान रहेगा सेक्शन 47 हैज कॉरेस्पॉन्डिंगली बीन अमेंडेड, अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो आप एक साथ अपनी नॉलेज उड़ेल देना कि सर मेरे को 9 सबसेक्शन 1 क्लॉज 1 भी आता है, उसका एक्सप्लेनेशन 5-6 ये भी आता है और उसके साथ में मैं 47 को भी मैपिंग करके आपके सामने रख देता हूं। सर ये अमेंडमेंट की जो हम डिस्कशन कर रहे हैं, आई बिलीव यस एंड इट हैज बीन अ पास्ट रिकॉर्ड सर के अमेंडमेंट में से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं पर्टिकुलरली मे अटेम्प में, सो देयरफॉर दे हैव सिग्निफिकेंट वैल्यू। चलिए सर मैं आगे चलता हूं इसके बाद में, मैं अभी 80 जो चैप्टर 6 में डिडक्शन है उन पर कुछ चर्चा करूंगा, अभी नहीं करता सर, अभी मैं एक बार आगे बढ़ रहा हूं, इससे आगे मैं अब चल रहा हूं सर सेक्शन 92 BA पर।
मैं चल रहा हूं सर सेक्शन 92 बीए पर, कोई खास अमेंडमेंट नहीं है, केवल इतनी सी बात है कि डोमेस्टिक ट्रांसफर प्राइसिंग में कंप्लायंस की पहले लिमिट थी सर 5 करोड़ से ऊपर, अब उसको कर दिया सर 20 करोड़ से ऊपर, ठीक है, ताकि छोटे मोटे लोग जो परेशान हो जाते थे ट्रांसफर प्राइसिंग से। देखिए सर, मैं तो मानता हूं ट्रांसफर प्राइसिंग तो बड़ी लॉजिकल चीज है, क्योंकि ट्रांसफर प्राइसिंग एओ के किसी पर्टिकुलर काम को करने का एक तरीका तय करती है, अदरवाइज जब 48.2 लगता है तो जितना एओ को रीजनेबल लगता है वो अलाउ कर देता है, लेकिन जैसे हम ट्रांसफर प्राइसिंग में जाते हैं तो हम कहते हैं लो सर ये फॉर्मूला है और इस फॉर्मूले से मेरा ट्रांजेक्शन का कंपेरिजन है, मैंने अकॉर्डिंगली ऑफर कर दिया, अब आप बोलिए कहां दिक्कत है। सो बिकॉज देर इज अ स्टैंडर्डाइजेशन, बट पीपल फेल्ट कि नहीं यार सीए को 92E में रिपोर्ट की फीस देनी पड़ेगी, ठीक है कोई बात नहीं, सरकार ने 20 करोड़ कर दिया, हम भी छोटे मोटे काम नहीं करते। आइए सर सेक्शन 111A, ठीक है 111A पर अभी अमेंडमेंट है सर, मैं इसको छोड़ करके चल रहा हूं, मैं इस पर वापस आऊंगा सर, मैं चलता हूं एक बार सेक्शन 115A सबसेक्शन 1 क्लॉज बी पर, रॉयल्टी एंड फीस फॉर टेक्निकल सर्विसेज पेएबल टू अ नॉन रेजिडेंट, दिस रेट वॉज अर्लियर एनहांस टू 25% एंड नाउ विद द डिमांड इट इज अगेन बींग ब्रॉट डाउन टू 10%। बस सीधा, इसके अंदर और कुछ खास बात नहीं है, केवल एक बात ध्यान रखना है सर आपको, व्हेन अ नॉन रेजिडेंट और अ फॉरेन कंपनी ऑब्टेन्स रॉयल्टी और फीस फॉर टेक्निकल सर्विसेज इनकम फ्रॉम इंडियन ऑपरेशन एंड इट एज पी इन इंडिया परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट इन इंडिया, देन द प्रोविजंस ऑफ सेक्शन 44DA दैट इज द एक्चुअल इनकम टैक्सेशन शैल अप्लाई, बट व्हेन देयर इज नो पी देन द प्रोविजन ऑफ सेक्शन 115A सबसेक्शन 1 क्लॉज बी शैल ऑपरेट and that would mean only 10%. You may ask me, yes, sir, if the rate provided which is now amended is 10%, but the DTA, Double Taxation Avoidance Agreement, provides a rate of 15%, then which rate would prevail, DTA or 10%? DTA, how many of you agree DTA? 10%, how many of you agree? And what if DTA provides 5% only? Then it will be 5%. So, aapne kya seekh rakha hai, sir? Whichever is beneficial to us. ये बात सर कई बार एग्जाम में पूछी जाती है, बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, इन द केस ऑफ टैक्सेशन ऑफ नॉन रेजिडेंट द प्रोविजंस ऑफ डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट और स्ट्रेट अवे प्रोविजंस ऑफ इनकम टैक्स एक्ट विच एवर इज मोर बेनिफिशियल टू द एसएससी शैल ऑपरेट, दोनों में से जो ज्यादा बेनिफिशियल है सर वो एसएससी के लिए ऑपरेट करेगा। चलिए सर मैं आगे चलता हूं, इसके बाद में नेक्स्ट अमेंडमेंट सर अपने लिए है 115JB। आइए सर मैट पर, इस बार मैट का क्वेश्चन आना चाहिए, मैं तुक्का लगाता हूं, ठीक है सट्टा नहीं बोला सर, तुक्का लगाता हूं बोल रहा हूं, ठीक है। 115JB में सर क्या है, पिछले 3 अटेम्प्ट में आप देखें मेरे हिसाब से मैट का क्वेश्चन नहीं आ रहा सर, ठीक है, मुझे पता नहीं कि सीए फाइनल बिना मैट का क्वेश्चन पूछे बना देते हैं सीए, ठीक है, तभी आप में से कुछ लोगों को अभी चांस मिला हुआ है। अब सुनिए सर, द पॉइंट इज व्हाट सर, 115JB, प्लीज डोंट टेक मी अदरवाइज, मैं ऊट पटांग कुछ भी बोलता हूं सर, दिस इज जस्ट फॉर क्रिएटिंग सम ह्यूमर, अदरवाइज गर्मी बहुत है। नाउ 115JB, the amendment is what, sir? There has been too much of dispute that whether MAT provisions are applicable on the foreign companies or not. Whether MAT provisions are applicable on the foreign companies or not. कि क्या MAT के provisions are foreign companies पर लागू होते हैं नहीं? How many of you say yes? How many of you say no? ठीक है? The government is very clear, sir. It is applicable on all. Because we said that any company, and company defined includes a foreign company. But the conceptual learning of the MAT says, no sir, it should not apply on the foreign company. Because if you start applying on the foreign company, then foreign company not only have Indian income, but have other income. They may have not reportable profit directly in India, and you may use their P&L account, which is there outside India. So that kind of dispute was there. Now to provide some clarity, the government has very clearly said, aapko as a foreign company, India mein, royalty fees for technical services ki income ho jave. या सिक्योरिटीज ट्रांजेक्शन की इनकम हो जावे, अगर ये इनकम है और आपके पीएनएल में पड़ी है तो माइनस कर देंगे, अगर इसके लॉस है या एक्सपेंडिचर है तो उसको ऐड कर देंगे, यानी मैट नहीं लगा। मैं इसको आपके सामने रखता हूं सर कि लेट्स अज्यूम अ फॉरेन कंपनी हु हैज ऑपरेशंस इन इंडिया, सिंपली स्पीकिंग FII, और इफ इस FII ने सर इंडिया में 120 करोड़ रुपए के शेयर बेचे और 80 करोड़ रुपए के शेयर इन्होंने खरीदे, तो सर 40 करोड़ रुपए इन्होंने कमाया। अब 1038 के अंदर इनको क्या लगता है सर? नील, क्योंकि 1038 तो इनकम एग्जम बोलता,
अब ये कहते हैं सर जब हम भारत में आए थे तो आपने 1038 का सपना हमें दिखाया, जब जा रहे थे तो आपने 115 GB लगाया, तब हमें पता नहीं था यहां इतना कॉम्प्लेक्सिटी है, तो आने के बाद में हमारे को नोटिस इश्यू हो गया। ठीक है, तो उस एनामली को जो भी लगातार इंडस्ट्री की डिमांड थी, बिकॉज सर सच काइंड ऑफ थिंग्स इंपैक्ट द ग्लोबल इन्वेस्टर एंड इंपैक्ट द इन्वेस्टमेंट फ्लो इन टू इंडिया, एंड द गवर्नमेंट हैज नाउ सेड ओके व्हाट वी विल डू इफ यू आर अ फॉरेन कंपनी एंड इफ यू हैव सिक्योरिटीज ट्रांजेक्शन इनकम, योर एक्सपेंडिचर देयर ऑफ विल बी एडेड एंड इनकम देयर ऑफ शेल बी रिड्यूस, इट मीन्स वॉट मैट विल बी नॉट एप्लीकेबल एंड प्रूव। ठीक है, सो दिस इज हाउ दिस पर्टिकुलर अमेंडमेंट इज मेड। तो क्या क्या छोड़ा सर इन्होंने, रॉयल्टी 115A की वजह से, फीस फॉर टेक्निकल सर्विसेज सर, और तीसरी चीज क्या छोड़ दी, सिक्योरिटीज ट्रांजेक्शन की इनकम छोड़ दी। आइएगा सर 115 GB पर मेरे साथ में, 115 GB, इसका एक्सप्लेनेशन वन रिलेवेंट है सर, जो ये सारी बातें हमारे को प्रोवाइड करा के देता है सर। इसके अंदर मैं पढ़ रहा हूं क्लॉज FB, ये CSR एडिशन का क्लॉज है, ये कहता है अमाउंट और अमाउंट्स ऑफ एक्सपेंडिचर रिलेटेबल टू इनकम अक्रूइंग और अराइजिंग टू एन एसएससी बीइंग अ फॉरेन कंपनी फ्रॉम द कैपिटल गेन अराइजिंग टू द ट्रांजेक्शन इन सिक्योरिटीज, इंटरेस्ट रॉयल्टी फीस फॉर टेक्निकल सर्विसेज चार्जेबल टू टैक्स एट द रेट और रेट स्पेसिफाइड इन चैप्टर 12। सर इंटरेस्ट इज ऑल्सो कवर्ड विच आई नॉट स्पेसिफिकली टोल्ड, क्योंकि 115A सबसेक्शन 1 क्लॉज ए में वेरियस सब क्लॉजेज है जो नॉन रेजिडेंट की इंटरेस्ट इनकम को भी डील करते हैं, और इनमें से बहुत सारी जगह सर अब रेटे 5% आ रही, 194 LB LC LD वाले केसेस के अंदर, तो वहां पर भी एक तरफ तो आपको बोला जी 5% और दूसरी तरफ लगाते हैं 18.5%, ह्यूज गैप सर, इसलिए अब क्लैरिटी आ गई। तो ये तो सर किसका क्लॉज है, FB तो ऐड करना है आपको, खर्चे ऐड करेंगे लॉसेज ऐड करेंगे, तो इनकम को क्या करेंगे सर, बट ऑब्वियस है माइनस करेंगे। जरा माइनस के क्लॉजेस पर आइएगा सर, रिडक्शन के क्लॉजेस पर, इसमें क्लॉज 2D पढ़ता हूं सर, सुनिए, अमाउंट ऑफ इनकम एक्रूइंग और अराइजिंग टू एन एसएससी बीइंग अ फॉरेन कंपनी from the capital gain arising on transactions in securities and interest royalty fees for technical services chargeable to tax at the rate specified in chapter 12. If such income is credited to the P&L account and income tax payable thereon in accordance with provision of this act other than provision of this chapter is at a rate less than the rate specified in subsection 1. ठीक है, तो ये मामला सर हमारे पास में अब क्लियर हो गया। अब जरा चलता हूं सर इसके बाद में क्लॉज FC पर आइएगा सर, FC और KK इनको ध्यान से समझना सर, अब फिर एक टेक्निकल डिस्कशन होगा यहां पर, कोशिश करिएगा समझने का। अमाउंट रिप्रेजेंटिंग नोशनल लॉस ऑन ट्रांसफर ऑफ अ कैपिटल एसेट बीइंग शेयर ऑफ अ स्पेशल पर्पस व्हीकल टू अ बिजनेस ट्रस्ट इन एक्सचेंज ऑफ यूनिट अलॉटेड बाय दैट ट्रस्ट रेफर टू इन क्लॉज 17 ऑफ सेक्शन 47 और द अमाउंट रिप्रेजेंटिंग नोशनल लॉस रिजल्टिंग फ्रॉम चेंज इन द कैरिंग अमाउंट ऑफ सैड यूनिट और अमाउंट ऑफ लॉस on transfer of unit referred to in clause 17 of section 47। समझ नहीं आया, ठीक है कोई बात, इसीलिए तो आए हैं। Now what to understand in this particular case, अब ये फिर सर टेक्निकल लेवल पर आपको लेकर के जा रहा हूं, जरा समझना सर। अब मैं जा रहा हूं कॉन्सेप्ट पर बिजनेस ट्रस्ट के। देखिए सर, ये एक नया एंटिटी का फॉर्मेट है जो फाइनेंस एक्ट 2014 से लेकर के आए थे, फाइनेंस नंबर 2014 से, एंड जस्ट टू प्रमोट द इन्वेस्टमेंट इनटू वेरियस सेक्टर्स विच में बी द इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर और अदर सेक्टर आल्सो। पर्टिकुलरली इसके दो तरीके सर इन्होंने बनाए, एक तो इसमें रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट और एक सर इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट, दोनों का अलग अलग टैक्सेशन है। मैं अभी जो बात कर रहा हूं सर वो क्या बात कर रहा हूं वो सुनिएगा। लेट से मैं पहले एक नॉर्मल बिजनेस ट्रस्ट की बात करता हूं कि उसका स्ट्रक्चर ऐसा होता है सर कि एक SPV होता है, स्पेशल पर्पस व्हीकल, फिर एक बिजनेस ट्रस्ट होता है, फिर एक इन्वेस्टर होता है, और एक इन्वेस्टर सर यहां भी होता है जिसको मैं अब नाम दे देता हूं स्टार्टअप इन्वेस्टर, केवल समझाने के लिए सर, ऐसी कोई टेक्निकल टर्म नहीं यूज हुई है, कि आपने एक वेंचर स्टार्ट किया एक कंपनी के फॉर्मेट के अंदर जिसमें आपने अपनी इक्विटी लगाई एक लेवल तक ले गए, अब आप अपने प्रोजेक्ट को बेचना चाहते हैं, तो एक बिजनेस ट्रस्ट आपके पास में आया कि भाई हम आपकी इक्विटी लेना चाहते हैं, तो आपने लेट से आपकी और आपकी फैमिली मेंबर की इसमें 95% इक्विटी थी और आपने अब इसको डाइल्यूट करके लेट से 50% पर लेकर के आ गए, 50% आपकी इक्विटी हो गई, 50% बिजनेस ट्रस्ट ने इक्विटी ले ली,
लेकिन बिजनेस ट्रस्ट क्या करता है सर, ये जो 45% का डिफरेंस है उसके लिए आपको पैसे नहीं देता सर, वो यूनिट्स दे देता है। वो क्या देता है सर, आपको यूनिट्स दे देता है। और बिजनेस ट्रस्ट क्या करता है सर, जो पैसा आपको देता है, पैसे तो दिए ही नहीं सर उन्होंने, उन्होंने तो क्या दिया सर आपको, और आपसे क्या ले ली, शेयर। उससे कंट्रोलिंग राइट आ गए उनके, पार्टिसिपेशन राइट आ गए, वो अब आपके साथ में मैनेजमेंट में पार्टिसिपेट करेंगे, आपको सपोर्ट करेंगे, हो सकता है आपका बिजनेस और ग्रो करे। अब सर इधर एक इन्वेस्टर और है, इससे भी ये पैसा लेकर के आते हैं, और इसको क्या देते हैं सर, यूनिट्स, और इस यूनिट के बदले इनको फ्लो इन होता है मनी का। ये मनी से सर हो सकता है वो फर्दर शेयर और खरीद लें, या हो सकता है डेट दे दें। समझिए सर आप कि पूरा स्ट्रक्चर कैसे चलता है सर। एक एसपीवी है, उस एसपीवी के अंदर एक कोई इन्वेस्टर है, इन्वेस्टर अपनी इक्विटी डाइल्यूट करेगा, परंतु सर इक्विटी डाइल्यूशन पर उसको पैसे नहीं मिलने, उसको क्या मिलना है सर, ही इज गोइंग टू रिसीव द यूनिट्स। इधर बिजनेस ट्रस्ट को तो और काम करने हैं सर, तो बिजनेस ट्रस्ट ये इस एंटिटी में लाने के लिए भी या दूसरी जगह भी और पर्टिकुलर इन्वेस्टमेंट करने के लिए यूनिट होल्डर से, नॉर्मल पब्लिक एट लार्ज से इन्वेस्टमेंट एक्सेप्ट करता है। ये इन्वेस्टमेंट्स ये सब जो एक्सेप्ट करता है उसके बदले ये यूनिट्स देता है उनको। अब सर क्या होगा, बहुत सारे इनकम जनरेट होने वाले हैं। कैसे इनकम जनरेट होंगे सर, एक तो इसका इनकम जनरेट होगी, एक इसको इनकम जनरेट होगी, एक इसको जनरेट होगी सर, एक इसको जनरेट होगी, क्योंकि 4% इन्वॉल्व है ना सर। अब ये चारों पर्सन की इनकम का ट्रीटमेंट हमें समझना है कि चारों पर्सन की इनकम को कैसे डील किया जाता है, हाउ टू डील विद दीज इनकम। दिस सेज when this person, let's say I put up his name S, is getting the units in exchange of shares, he might be getting premium or he might be going to give it at a discount। agar uske paise aur acche jane wale hain to sir ho sakta hai usko 10 rupaye ka share 15 rupaye mein bech de aur wo 15 rupaye mein bechega nahi, use unit kitne rupaye wali mil jayegi sir, 15 rupaye wali mil jayegi। तो सर ये जो 5 रुपए का उसका गेन बनता दिख रहा है, दिस गेन हैज बीन स्पेसिफिकली एग्जम्प्टेड अंडर सेक्शन 47 क्लॉज 17। ध्यान दीजिएगा सर, कहां एग्जम्प्ट कर दिया सीए साहब इसको, 47 क्लॉज 17 में एग्जम्प्ट कर दिया। एनी पर्टिकुलर गेन विच अ पर्सन हु इज एन इन्वेस्टर इनटू एसपीवी हैज मेड बाय वे ऑफ एक्सचेंज ऑफ शेयर्स इन टर्न ऑफ यूनिट्स is exempt under section 47 clause 7। now before going further I connect it to the provision of MAT। main isko sir MAT se connect kar deta hu। ye jo S hai sir, maan lijiye ye S limited hai, ke isne ye ek venture banaya tha। ab sir S yadi S limited hai to usne bhi kya kiya, share diye aur uske badle usko unit mil gaye। maan lijiye share diye sir 10 lakh ke aur units aa gaye sir 17 lakh ke, to usko prime of SI kitne ka fayda ho gaya sir, 7 lakh rupaye ka fayda ho gaya। अगर ये 7 लाख रुपए का फायदा पीएनएल में आ गया, मैट लग जाएगा सर, कैपिटल गेन में एग्जम्पशन पड़ी है 47 के अंदर। अब जब आप मेरे साथ में मैट पढ़ते हैं तो मैं आपको ये सिखाता हूं कि मैट सर इनकम के हेड में बाइफर्केशन नहीं करता, मैट इवन सेक्शन 10 तक को पकड़ता है, 10 क्लॉज 38 के लिए। तो वो अगर थोड़ी सी रिस्पेक्ट करता है तो केवल सेक्शन 10 की करता है। जैसे मैंने कुछ एग्जाम्पल ऐसा दिया कि सर मेरे पास में एक क्वेरी आई कि एक बंदे ने एग्रीकल्चर लैंड बेची, वो कंपनी है, कंपनी ने एग्रीकल्चर लैंड बेची, रूरल एग्रीकल्चर लैंड, उस पर वो खेती भी कर रहे थे और उनको सर 60 करोड़ रुपए का फायदा हो गया। वो 60 करोड़ रुपए का फायदा ला करके उन्होंने पीएनएल में दिखाया, दिखाना ही था सर, कंपनी लॉ बोलता है, प्रॉफिट टू बी रिपोर्टेड, उन्होंने 60 करोड़ रुपए रिपोर्ट कर दिए। जब सर नॉर्मल इनकम टैक्स कंप्यूटेशन हुई तो एग्रीकल्चर लैंड को बेचने से होने वाली इनकम कैपिटल गेन के एम्बिट में ही नहीं आती, तो उन्होंने वहां उस पर टैक्स नहीं दिया। अब बात आ गई सर, ये उन्होंने मैट के कंप्यूटेशन में वो 60 करोड़ रुपए पर मैट लगा दिया 18.5% का। सर कर सकता है या नहीं कर सकता, यस ही में कितने लोग बोले सर, ही कांट कितने लोग बोले, ही मैं कहा चलो आप भी सोच लो, ठीक है, सी ही कैन। वो छोड़ेगा केवल तो कौन सा छोड़ेगा सर, 10, और 10 में भी 10 38 नहीं छोड़ेगा। अब सर एग्रीकल्चर लैंड की बेचने पर होने वाली इनकम सेक्शन 10 के तो किसी क्लॉज में एग्जम्प्ट है नहीं, और जब एग्जम्प्ट नहीं है सर तो उसके अंदर क्या लगने वाला है, उसके ऊपर टैक्सेशन लग जाएगा। ये एक बात वहां कनेक्ट करी। अब जरा आता हूं इस पॉइंट पर कि मान लीजिए ये 10 लाख के शेयर्स के बदले 17 लाख की यूनिट मिल गई
और आपने तो एक बार बोला जी मेरे को तो 17 की चीज मिली, 7 का फायदा हुआ, आपने उसे अकाउंटिंग में रिपोर्ट कर दिया, सर क्या होने वाला है, 7 लाख पर मैट लग जाएगा। नॉर्मल टैक्स कंप्यूटेशन में 47 क्लॉज 17 आपको बेनिफिट दे देगा, टैक्स नहीं लगेगा, लेकिन मैट तो लग जाएगा। अब अगली बात समझ में कि मैट के संदर्भ में यहाँ पर अमेंडमेंट क्यों आया, अमेंडमेंट क्या बोल रहा है सर, यदि 47 क्लॉज 17 नेचर का लॉस है तो देन इन दैट केस उस लॉस को तो क्या कर दीजिए सर, जोड़ दीजिए, और यदि गेन है तो गेन को क्या कर दीजिए सर, घटा दीजिए, इसका मतलब मैट नहीं लग रहा। आ गई सर मैट की कनेक्टिविटी। लेकिन लेकिन अब जरा आगे समझिएगा सर, क्या होगा इन फ्यूचर, दिस पर्टिकुलर पर्सन हु इज अ यूनिट होल्डर विल सेल ऑफ द यूनिट्स एंड एट दैट डे लेट से ही सेल ऑफ द यूनिट एट ₹25। वो यूनिट कितने में बेच रहा है सर, 25 में बेच रहा है सर, उस दिन मैट लगना चाहिए नहीं लगना चाहिए, जरा बताइए सर मेरे को। अभी तो आपने मैट नहीं दिया 17 और 10 पर, लेकिन फ्यूचर में आपने वो पर्टिकुलर यूनिट बेची कितने में सर, 25 में। जब आपने 25 में यूनिट बेची तो क्या आपको उस दिन मैट देना या नहीं देना, एस इज एस लिमिटेड, यस मैट देना है, कितने लोग एग्री करते हैं, नहीं देना कितने लोग, उस दिन देना पड़ेगा सर, क्योंकि उस दिन अल्टीमेटली प्रॉफिट तो हुआ है और कैपिटल गेन की इनकम पर मैट लगता है सर, उस दिन आपको देना पड़ेगा टैक्स। लेकिन सर टैक्स कितने पर दोगे, 25-17 या 25-10? 25-17 कितने लोग बोले सर, 25-10 कितने लोग बोलते हैं, दैट डे इट विल बी 25-10, द डिफरेंस बिटवीन 25 एंड 10। नाउ लेट मी रिमाइंड यू, कैपिटल गेन में बार बार आपको ऐसा सिखाता हूं सर, 10 की चीज 20 पर चली, 30 पर फर्दर बिकी, अगर 10 और 20 बीच में टैक्स हो गया तो फाइनल आगे टैक्सेशन कितने का होगा, और अगर बीच में 10 और 20 टैक्स नहीं हुआ तो आगे टैक्सेशन कितने का होगा, बात एस्टेब्लिश्ड है। आया बात समझ में सर। अब जरा पढ़ते हैं सर ये मैट के क्लॉजेस, मैं फिर आऊंगा बिजनेस ट्रस्ट पर इसी संदर्भ में, अभी पूरा नहीं हुआ मेरा डिस्कशन, जरा मेरे साथ क्लॉज एफसी सुनिएगा सर, बहुत इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट है, मैट के प्रैक्टिकल क्वेश्चन में सर ये बातें आ सकती हैं, आपसे पूछी जा सकती हैं। अमाउंट रिप्रेजेंटिंग नोशनल लॉस, ये सब क्या बोल रहा है, नोशनल लॉस, ये तो क्या हुआ, मैंने 10 का शेयर 17 पे बिकवा दिया तो मेरे एग्जाम्पल में फायदा है, लेकिन हो सकता है 10 के शेयर के बदले यूनिट 8 की मिले, क्योंकि आप बट्टे खा के बैठे हो बिजनेस में, तो देन इन दैट केस वो आपको ₹8 दे रहा है तो सर नोशनल लॉस हुआ, नोशनल लॉस हुआ तो आप क्या करोगे, पीएनएल में डेबिट करोगे। तो सरकार कह रही है साहब अगर इनकम है और हम मैट नहीं लगा रहे तो लॉस है तो उस पर भी हम आपको मैट का बेनिफिट नहीं देंगे। ओके, ये कॉन्सेप्ट है। अमाउंट रिप्रेजेंटिंग नोशनल लॉस ऑन ट्रांसफर ऑफ कैपिटल एसेट बीइंग शेयर्स ऑफ अ स्पेसिफाइड पर्पस व्हीकल टू अ बिजनेस ट्रस्ट इन एक्सचेंज ऑफ यूनिट्स अलॉटेड बाय दैट ट्रस्ट रेफर्ड टू इन क्लॉज 17 ऑफ सेक्शन 47 और अमाउंट रिप्रेजेंटिंग नोशनल लॉस रिजल्टिंग फ्रॉम एनी चेंज इन कैरिंग अमाउंट ऑफ सैड यूनिट। अभी और सुनिए सर, चेंज इन कैरिंग अमाउंट ऑफ सैड यूनिट, हमने जब यूनिट ली तो थी ₹8, बाद में हम सामने वाले को भी और डुबा गए तो देन इन दैट केस वो यूनिट की रेट ₹8 से आ गई ₹4। मार्क टू मार्केट करोगे तो आप ₹8 की चीज को आप बुक्स में कितने पर लाओगे, ₹4, तो आप देन इन दैट केस फिर सर ₹4 का लॉस बुक करोगे बुक्स में, वो ₹4 के लॉस से आपका बुक प्रॉफिट कम हो रहा है। सरकार कह रही है नहीं जोड़ दो। भाई देखो सीधी सी बात है, अगर सरकार किसी इनकम पर मैट नहीं लगाती तो उसके एक्सपेंडिचर को भी आपको बुक प्रॉफिट में से कम नहीं करने देगी। ये कॉन्सेप्ट पकड़ना सर, आप में से ज्यादातर लोग मैट में गलती इसलिए करते हैं क्योंकि वो मैट में केवल कॉइन का एक ही साइड समझते हैं, दूसरे साइड को समझने की कोशिश ही नहीं करते। तो मैं बड़ा सिंपल बोलता हूं सर, अगर 1038 में इनकम है और उस पर मैट लगता है तो 1038 के नेचर का लॉस है तो मैट के बुक प्रॉफिट में से वो घटा रहेगा। अगर 1034 का डिविडेंड है हमारे पास में, उस पर मैट नहीं लग रहा तो 1034 में तो सर कोई इस तरीके का डेबिट आता नहीं। लेकिन सरकार ने बोला है सब्सिडरी कंपनी के लॉसेस का प्रोविजन आपने किया तो हम मैट की कंप्यूटेशन में उसको जोड़ देंगे। वो क्या है सर, एक तरीके से 1034 का रिवर्सल का प्रोविजन है। ठीक है, तो ये सारी चीजें सर कॉन्सेप्चुअली लेकर चलिए, आपको काम आएगा। नेक्स्ट सर के पढ़ता हूं सुनिएगा, अमाउंट ऑफ गेन। अब ये आ गया सर गेन, जबकि ऊपर पढ़ रहे थे लॉस, जरा फर्क समझिए सर। ये गेन तो मेरे को मिलना चाहिए था आगे माइनस वाले क्लॉजेस में, एक बार माइनस वाले क्लॉजेस पर आइए सर पहले, फिर के क्लॉज पर आऊंगा। क्लॉज टू ही सुनिएगा, क्लॉज टू ही रिडक्शन के क्लॉजेस में। ओके, क्लॉज टू ही अमाउंट रिप्रेजेंटिंग, ये कह रहा है माइनस करना है क्या, अमाउंट रिप्रेजेंटिंग नोशनल गेन ऑन ट्रांसफर ऑफ कैपिटल एसेट
being share of a special purpose vehicle to a business trust in exchange of unit allotted by that trust referred to in clause 17 of section 47. Notional gain resulting from any change in the carrying amount of said units, and gain on transfer of unit referred to in clause 17 of section 47, if any, credited to the P&L account. Okay? तो इन्होंने क्या बोला सर, अगर ये आपने 17 और 10 को डिफरेंस को आज बुक कर लिया, हम इस पर मैट नहीं लगाएंगे, आप माइनस कर लीजिए. अब जरा आइए सर वापस से एडिशन के क्लॉजेस के पर, सुनिएगा के. मैं इन सब चीजों को फिर समराइज कर दूंगा कि मैं क्या मैसेज देना चाहता हूं. द अमाउंट ऑफ गेन ऑन ट्रांसफर ऑफ यूनिट रेफर टू इन क्लॉज 17 ऑफ सेक्शन 47 एज कंप्यूटेड बाय टेकिंग इनटू अकाउंट द कॉस्ट ऑफ शेयर. देखिए सर क्या बोला, एज कंप्यूटेड बाय टेकिंग इनटू अकाउंट द कॉस्ट ऑफ शेयर. सर कॉस्ट ऑफ शेयर क्या थी, 10, और गेन फाइनली कितने का हो गया, 25 और 10 15. आई रीड इट, अमाउंट ऑफ गेन ऑन ट्रांसफर ऑफ यूनिट्स रेफर टू इन क्लॉज 17 ऑफ सेक्शन 47 computed by taking into account the cost of share exchange with the units referred to in said clause or the carrying amount of share at the time of exchange where shares are carried at a value other than the cost through profit and loss account as the case may be, if any amount referred to in clause A to I is debited to the P&L or if the amount referred to in J is not credited to the P&L as reduced by. Sir, J ke saath inko K bhi lena chahiye kyunki K bhi kya kar raha hai sir, K aapko jodne ki baat kar raha hai. ये क्या कह रहा है, हो सकता है मैंने सीए साहब जब ये 25 और 10 का डिफरेंस 15 कमाया ना, पीएनएल में इसकी क्रेडिट ही नहीं छोड़ी. अगर पीएनएल में क्रेडिट छोड़ दूंगा सर, फिर अलग से मत जोड़ना, क्योंकि फिर तो बुक प्रॉफिट में आ गया वो. लेकिन अगर मैं पीएनएल में नहीं ला रहा, सीधे जनरल रिजर्व में लेकर के चला गया, उस केस में मुझे इस अमाउंट को डिलीबरेटली लाना है और इस पर सर मैट देना है. और फिर कहता हूं सर, अगर फाइनली ये यूनिट हमारी 4 रुपए में ही बिक जाती है, तो जिस दिन हमने खरीदी थी हमारी यूनिट गई थी, 10 रुपए का शेयर के बदले 8 आए थे, उस दिन तो हमारे 2 रुपए के लॉस को हमने बुक प्रॉफिट में ऐड कर दिया था. लेकिन फाइनली सर हमारे को 10 रुपए के शेयर के बदले 4 ही बचे, तो हम अपने बुक प्रॉफिट्स को कितना कम करने वाले हैं सर, 6 रुपए कम करना. आ गई बात समझ में सर? तो ये बात अब बड़ी क्लियर रही कि अगर फॉरेन कंपनी है, उसका आपके पास में कोई भी पर्टिकुलर गेन है, ठीक है, किस तरीके का, सिक्योरिटीज ट्रांजेक्शन का, और क्या सर, रॉयल्टी फीस फॉर टेक्निकल्स, और क्या सर, इंटरेस्ट जो 115A में कवर्ड है. अगर ये गेन है, क्रेडिटेड है, तो आप इसको घटा दीजिए. अगर इनमें से किसी एक्टिविटी से लॉस है या इनका कोई खर्चा है, तो उसको जोड़ दीजिए. अगर 47 क्लॉज 17 नेचर का कोई एग्जम्प्ट ट्रांसफर है, उससे आपको चाहे लॉस हुआ चाहे गेन हुआ, जो नोशनल है अभी, उसे सरकार क्या नाम दे रही है सर, नोशनल. अगर लॉस है तो उसको वापस से जोड़ दीजिए, और अगर इनकम है तो उसको, गेन है तो घटा दीजिए. लेकिन फाइनली सर जब वो यूनिट्स बिकेगी, तो आपको जो गेन या लॉस होगा वो आपके मैट के एडजस्टमेंट में काम में आएगा. बस इससे ज्यादा कुछ मैट के अंदर अमेंडमेंट नहीं है. अब सर क्योंकि मैं बिजनेस ट्रस्ट पर आ गया, तो इसको एक लेवल तक आगे लेकर के जाता हूं. अब समझना सर, मैं आगे की बात कर रहा हूं जिसका मैट से लेना देना नहीं है. अब क्या होगा सर, ये एसपीवी बिजनेस ट्रस्ट को और अपने बिजनेस ट्रस्ट को क्या देने वाली है सर, ये डिविडेंड देगी, और ये क्या देगी सर, इंटरेस्ट देगी. अगर लोन लेगी सर, चाहे बॉन्ड के थ्रू ले, डिबेंचर के थ्रू ले, लोन फॉर्मेट में ले, तो इंटरेस्ट देगी सर. और अगर शेयर देकर के बैठी है, तो सर डिविडेंड देगी. डिविडेंड देगी सर, तो सीडीटी लग जाएगा 115 हो, रेड विथ सेक्शन 10 क्लॉज 34, ट्रस्ट के हाथ में क्या जाएगा सर, अमाउंट एग्जम जाएगा, क्योंकि सीडीटी लग चुका है. लेकिन अगर ये इंटरेस्ट देगा सर, तो ये इंटरेस्ट बिजनेस ट्रस्ट के हाथ में प्राइमा फेसाई टैक्सेबल होना चाहिए. लेकिन सर इसको स्पेसिफिकली एग्जम्पशन दे दी गई है सेक्शन 10 क्लॉज 23 के अंदर. आइएगा जरा मेरे साथ में, 3 क्लॉजेस हैं सर, 10 क्लॉज 23 पर आइए सर, 23 FB, 23 FC, FCA और FCFD, 3 क्लॉजेस बोल रहा हूं सर. 10-23 FC, 10-23 FCA और 10-23 FD, तीनों को समझना सर आप मेरे साथ में. क्लॉजेस मिल गए या नहीं, 10 में ढूंढने में टाइम लगता है. देखिए सर, आप सब तो ज्यादातर आप में से एक्ट एनेबल चार्टर्ड अकाउंटेंट है. सुनिएगा सर, ये बिजनेस ट्रस्ट के टैक्सेशन को लाइटली मत लीजिए सर, इस पर क्वेश्चन का स्कोप है. 10-23 FC से
एनी इनकम ऑफ अ बिजनेस ट्रस्ट बाय वे ऑफ इंटरेस्ट रिसीव्ड और रिसीवेबल फ्रॉम अ स्पेशल पर्पस व्हीकल। क्या बोला सर? इंटरेस्ट जो स्पेशल पर्पस व्हीकल से आएगा वो बिजनेस ट्रस्ट के हाथ में क्या जाएगा सर? एग्जम जाएगा। ठीक है, आगे चलता हूं सर। 1023 FCA सुनिएगा सर। इनकम ऑफ अ बिजनेस ट्रस्ट बीइंग द रियल एस्टेट इनकम ट्रस्ट बाय वे ऑफ रेंटिंग और लीजिंग और लेटिंग आउट एनी रियल एस्टेट एसेट ओन्ड डायरेक्टली बाय सच बिजनेस ट्रस्ट। इसका सर अभी रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट से कनेक्शन एस्टेब्लिश करके देता हूं। आगे चलता हूं सर। FD, एनी डिस्ट्रीब्यूटेड इनकम रेफर टू इन सेक्शन 115 UA रिसीव बाय यूनिट होल्डर फ्रॉम द बिजनेस ट्रस्ट नॉट बींग दैट प्रपोर्शन ऑफ द इनकम विच इज ऑफ द सेम नेचर एज द इनकम रेफर टू इन 1023 FC और 1023 FCA। अब यहां से सर अपन टेक्निकल डिस्कशन 115 UA के रेफरेंस से और करेंगे। ये कहना चाह रहा है सर, ये जो इंटरेस्ट है बिजनेस ट्रस्ट के हाथ में वो टैक्सेबल नहीं है, लेकिन बिजनेस ट्रस्ट क्या करेगा सर, ये इंटरेस्ट यहां तक पहुंचाएगा। तो ये इंटरेस्ट सर इसके हाथ में तो एग्जम्प्ट हो गया, परंतु किसके हाथ में टैक्सेशन हो गया सर? अब सुनिए, एक सेक्शन और बना दिया सर, 194 LBA। वो ये कह रहा है बिजनेस ट्रस्ट जब इंटरेस्ट का पेमेंट करेगा यूनिट होल्डर को। अब ध्यान दीजिए सर, ये जो इंटरेस्ट का पेमेंट हो रहा है, क्योंकि ये इसके हाथ में टैक्सेबल है तो TDS आना चाहिए। तो इन्होंने क्या बोला, अगर रेजिडेंट को दोगे तो 10% TDS काट लो, और NR को दोगे तो सर देन इन दैट केस 5% TDS काट लो, फाइनल टैक्सेशन हो गया सर उसका। तो रेजिडेंट को दे रहे हो तो 10 काट लो, और नॉन रेजिडेंट को दे रहे हो तो सर देन इन दैट केस 5% TDS काट लो। अब इन्वेस्टर को क्या मिलने वाला है सर, रियल एस्टेट इन्वेस्टर को इस ट्रस्ट से क्या मिलने वाला है सर? ये बिजनेस ट्रस्ट सर इन्वेस्टर को अपनी डिविडेंड इनकम बांटेगा, इंटरेस्ट इनकम बांटेगा, कैपिटल गेन इनकम भी बांट सकता है, क्योंकि ये सर क्या करेंगे, SPV के शेयर खरीदेंगे बेचेंगे। जब ये SPV के शेयर खरीदेंगे बेचेंगे सर, तो देन इन दैट केस इनको भी कैपिटल गेन होगा। ये कैपिटल गेन भी सर इधर से इधर मूव करेगा, और जब ये कैपिटल गेन इधर से इधर मूव करेगा तो देन इन दैट केस कुछ टैक्सेशन इसके हाथ में उन सब के कारण से भी आएगा, इंटरेस्ट के कारण से भी आएगा सीए साहब, ठीक है, डिविडेंड के कारण से इसलिए नहीं आएगा क्योंकि डिविडेंड पर CDT लग चुका है, लेकिन कैपिटल गेन की इनकम भी जो इधर से इधर मूव होगी उस पर भी टैक्सेशन आएगा सीए साहब। इसको बोलते हैं पास थ्रू स्टेटस। आप सब लोगों ने पढ़ा है पास थ्रू स्टेटस। क्या पास थ्रू? दिस इज जस्ट एन एजेंसी विच इज कलेक्टिंग इनकम through various sources by way of efficiency of the management, and then this is passing these particular incomes to them, maybe fully, maybe partly. Then what will happen sir, moment they will distribute this income there, the income has been exempted in its hand and has been therefore made taxable here. So this particular taxation would now be faced by the investor. Kisko face karna padega sir wo taxation? Investor ko face karna padega. To fir samajhiye sir, ये जो बंदा था ये यूनिट होल्डर है, इसको भी सर गेन मिलेगा। जो टैक्सेशन ट्रीटमेंट इसका है सर, वो टैक्सेशन ट्रीटमेंट इसका हो गया। जो टैक्सेशन ट्रीटमेंट मैं इस इन्वेस्टर का बोल रहा हूं, वो मैं वही का वही इसके लिए भी बोल देता हूं, ठीक है। अभी इसमें एक जगह लिंकिंग मुझे कैपिटल गेन की बैठानी है, जो अभी मैं नहीं कर रहा। अब एक बार जरा मेरे साथ में 115 UA पर आइए सर, 115 UA सुनिएगा। I know sir, this is highly technical level, you may be understanding it. नहीं समझ में आए आप फिर मेरे से पूछ लीजिएगा, ठीक है। एक बार के लिए समझने का कोशिश करिए सर ध्यान से। टैक्स ऑन इनकम ऑफ यूनिट होल्डर, टैक्स ऑन इनकम ऑफ यूनिट होल्डर एंड बिजनेस ट्रस्ट, मैं पढ़ रहा हूं सर, सुनिएगा आप प्लीज, डिस्कशन मत करिए बीच में। नॉट अंडरस्टैंडिंग एनीथिंग कंटेन इन एनी अदर प्रोविजन ऑफ दिस एक्ट, एनी इनकम डिस्ट्रीब्यूटेड बाय बिजनेस ट्रस्ट टू इट्स यूनिट होल्डर shall be deemed to be of the same nature and in the same proportion. देखिए सर क्या बोला, same nature and in the same proportion in the hands of unit holder as it had been received by or accrued to the business trust. Business trust जो income बांटती है वो सामने वाले के हाथ में उसी head की income बनेगी। अब सुनिए सर, मान लीजिए यहां से capital gain income flow करी, तो इसकी capital gain income इसकी क्या हो गई, capital gain। मान लीजिए इन्वेस्टर के पास में कैपिटल गेन के लॉसेज हैं और उसके पास ये कैपिटल गेन की इनकम बिजनेस ट्रस्ट से आ रही है, क्या उन दोनों को आपस में ऑफसेट कर सकता है क्या सर? यस कर सकता है, ठीक है। तो जनरली तो क्या होता था सर, इस तरीके के लॉसेज एडजस्ट नहीं होते थे,
पर अब सर ये तरीका सरकार ने अवेलेबल कराया। अब मैं इसे एक छोटे से एग्जाम्पल से आपके सामने रखता हूं सर, जरा समझने का कोशिश करिएगा आप मेरे साथ में। क्या एग्जाम्पल है देखिए, लेट्स एज्यूम आई कोट, एक बिजनेस ट्रस्ट ने सर इनकम कमाई डिविडेंड की, इनकम कमाई इंटरेस्ट की और इनकम कमाई कैपिटल गेन की। लेट्स से ये इनकम कमाई सर 10 करोड़ रुपए की, ये इनकम कमाई 20 करोड़ की और ये इनकम कमाई सर 30 करोड़ की। टोटल इनकम कितनी कमा ली सर 60 करोड़। इस 60 करोड़ रुपए में से सर इन्होंने 40 करोड़ बांट दिए। कितने बांटे सर? 40 करोड़ दे हैव डिस्ट्रीब्यूटेड। आपके पास में सर 15% शेयर होल्डिंग है, यूनिट होल्डिंग है। टोटल यूनिट जो इन्होंने इश्यू कर रखी है उसमें से, उस कॉर्पस में से 15% यूनिट आपकी है। अब जरा समझिए सर, आपका 15% का टैक्सेशन कैसे होने वाला है, ये तत्व आ गया। अब सर ये 15% का टैक्सेशन ऐसा होगा, आपको इस 40 करोड़ में सर 15% मिलने हैं। कितना मिलना है सर? 6 करोड़। अब ये 6 करोड़ के सर 3 हिस्से कर रहा हूं, बहुत सिंपल टर्म में समझ रहे हैं सर, 6 करोड़ के 3 हिस्से कर रहा हूं सर। पहला हिस्सा सी एस आर हो जाएगा 6 करोड़ का, आपका 10/60। दूसरा हिस्सा हो जाएगा सर 20/60 और तीसरा हिस्सा हो जाएगा सर 30/60। यानी 6 करोड़ में से 1/6 1 करोड़ आपके लिए भी डिविडेंड है, एग्जम्प्ट है। 6 करोड़ में से 2/6 यानी 2 करोड़ आपके हाथ में क्या बन जाएगा सर? इंटरेस्ट इनकम, और टीडीएस कट गया आपके हाथ में पीछे। और तीसरा सर आपके हाथ में क्या बन जाएगा? कैपिटल गेन इनकम। अब आपके पास में कोई कैपिटल गेन लॉसेज है तो आप चाहो तो एडजस्ट कर लो, नहीं है तो यू पे द टैक्स। अगर इसको लॉन्ग टर्म है तो इसको लॉन्ग टर्म है, इसको शॉर्ट टर्म है तो सर इसको भी शॉर्ट टर्म। बात आई समझ में सर? बहुत सिंपल टर्म्स में बात है कि पास थ्रू स्टेटस कहता क्या है सर, कहने को बात टेक्निकल है लेकिन ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। ये क्या है? एजेंट है। अगर आप इसको एजेंट मानोगे तो आप फाइनल टैक्सेशन किसका देखोगे सर? इसका ही देखोगे। अब एजेंट ने डिविडेंड रिसीव किया तो एजेंट को एग्जम्प्ट, तो हमें भी एग्जम्प्ट। लेकिन एजेंट ने सर जो इंटरेस्ट रिसीव किया वो डेलिबरेटली एजेंट के लिए तो टीडीएस फ्री किया गया और एग्जम्प्ट भी किया गया, लेकिन फाइनली उसके इन्वेस्टर को तो उस पर टैक्स देना पड़ेगा। और कैपिटल गेन पर भी टैक्स किसको देना पड़ेगा सर? इन्वेस्टर को। यह बात एस्टेब्लिश हो गई। अब जरा अगली बात जो मैं कैपिटल गेन से कनेक्ट कर रहा हूं सर वो सीखिए। मैं क्या बात सर कैपिटल गेन से यहां कनेक्ट करना चाहता हूं सर, ये वाला जो बंदा है ना जिसको शेयर के बदले क्या मिल गई सर? यूनिट भी। ऐसे ही इसने भी यूनिट ले रखी है। एक तो इसको इनकम आ रही है यूनिट की वजह से, एक सर ये यूनिट भी तो बिकेगी और ये भी यूनिट बिकेगी सर। एसपीवी में इसको जो यूनिट मिल गई ये यूनिट भी बिकेगी। इन यूनिट को बेचने से भी सर कैपिटल गेन होगा या लॉस होगा। उसका ट्रीटमेंट क्या करना है? वो ट्रीटमेंट जनरली बिजनेस ट्रस्ट की जो यूनिट्स हैं वो लिस्टेड होंगी ऐसा मानते हैं। नहीं है तो सर फिर मैं बोलूंगा नॉर्मल कैपिटल गेन ट्रीटमेंट है। यदि लिस्टेड है, लॉन्ग टर्म है, तो देन इन दैट केस 1 साल बाद ठीक है 1038, और यदि शॉर्ट टर्म है सर तो 111A के अंदर 15%। ये सब आपको खूब आता है। तो मैं ये कहना चाहता हूं सर, यदि इन्वेस्टर ने यूनिट बेची शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म बेची एसटीटी लगा 111A, लॉन्ग टर्म बेची एसटीटी लगा 1030। ये भी क्लियर हो गया सर अपने पास मामला। अब जो विवाद था सर वो इस पर था जिस पर अमेंडमेंट आया कि जो स्टार्टअप इन्वेस्टर जो था सर, इसको जो कैपिटल गेन हो रहा था सरकार ने इसको 1038 और 111A से निकाल रखा था। निकाल रखा था इसका मतलब क्या था सर? इसका टैक्सेशन नॉर्मल टैक्सेशन होता तो नॉर्मल में क्या सर एलटीसीजी हो जाता तो 20% या 10%, ठीक है, और अगर एसटीसीजी हो जाता तो नॉर्मल प्रोविजन 30% जो भी रेट लगती। फाइनेंस एक्ट 2015 ने सेक्शन 1038 में और 111A में जो अमेंडमेंट मैंने छुड़वाए वो अमेंडमेंट कर दिए। क्या अमेंडमेंट कर दिए? अ स्टार्टअप इन्वेस्टर हु हैज रिसीव्ड द यूनिट्स इन एक्सचेंज ऑफ शेयर एंड हु ट्रांसफर सच पर्टिकुलर यूनिट्स वुड गेट अ गेन इफ सच गेन इज बाय वे ऑफ एसटीटी बेस्ड ट्रांसफर, इट इज एसटीसीजी 111A शैल अप्लाई, दैट मींस 15%, एंड इफ इट इज एलटीसीजी 10 क्लॉज 38, द एग्जम्पशन प्रोविजन वुड अप्लाई। ये अमेंडमेंट क्यों आया इसका भी लॉजिक है सर। ये स्टार्टअप वाला अपना एसेट ही नहीं छोड़ रहा था, ये बेच ही नहीं रहा, तो बिजनेस ट्रस्ट को एसेट मिलेगी तो वो खरीदेगा। ये क्यों नहीं बेच रहा? ये कह रहा है यार मैं काय को बिजनेस ट्रस्ट को दूंगा, मैं दूंगा तो मेरे को टैक्स ज्यादा लगेगा, मैं तो आईपीओ खुद ही ले आता हूं, मैं आईपीओ ले आऊंगा तो मेरी लिस्टिंग हो जाएगी, लिस्टिंग होते ही सर मुझे 1038 से 111A का बेनिफिट मिलेगा। तो बिजनेस ट्रस्ट का कॉन्सेप्ट ही इससे हिल गया था, इसलिए ये दोनों अमेंडमेंट आ गए। आई बात समझ में सर अपने को? दिस इज
what I again repeat, that what was the theory behind this kind of amendment which has been made by this finance act is, this startup was not inclined, was not interested in selling to the business trust. अब सर इस business trust का जो सबसे base चीज है वो SPV, और SPV की base चीज है सर ये investor. जब तक ये dilute ही नहीं करेगा तब तक क्या होगा सर, कुछ नहीं होने वाला. ये कह रहा है जी मैं आपको dilution करता ही नहीं क्योंकि मेरे हाथ में तो capital gain के benefit ही नहीं आ रहे, तो मैं क्या करूंगा. और सरकार ने क्या किया था सर, इन यूनिट होल्डर्स को बेनिफिट दे रखा था, इसको नहीं दे रखा, तो भेदभाव हो गया. भेदभाव होता है तो मांग उठती है, भेदभाव होता है तो सर मांग उठती है, इंडस्ट्री अपनी डिमांड लेकर के आती है, तो वो डिमांड क्या आई कि बोला नहीं नहीं यार ये गलत है. और इसका इंपैक्ट बिजनेस ट्रस्ट पर भी आया कि लोगों ने अपनी इक्विटी नहीं बेची, तो अब वो चीज क्या करेक्शन हो गई, बोला ओके यू ऑल्सो सेल ऑफ द यूनिट, गेट द प्रिफरेंशियल ट्रीटमेंट. व्हाट डू वी कॉल इट, प्रिफरेंशियल ट्रीटमेंट. सर अगर आप ऐसे अपनी भाषा को सुसज्जित कर सके, प्रिफरेंशियल ट्रीटमेंट, पास थ्रू स्टेटस, ज्यादा मत करना ठीक है, कहीं उधर ही चले गए और मेन काम की बात रह गई ठीक है. सारा चीज का सर, दिस इज एन एक्ट ऑफ बैलेंसिंग, दिस इज एन एक्ट ऑफ बैलेंसिंग. यू टू बैलेंस एवरीवेयर, योर टोटल पर्सनैलिटी इज गोइंग टू विन द सीए डिग्री फॉर यू. ओके, सो सर ये मामला मैंने आपके सामने रखा, अब मुझे इसमें मॉडिफिकेशन करना है. वो क्या करना है सर, वो करना है रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट का. हाँ उसी पे आ रहा हूं बेटा, REIT ठीक है. ये अब तक तो क्या डील कर लिया हमने, एक इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट का ये फॉर्मेट होता है. अब मैं बात करता हूं सर, मैं इसको मिटा दूं ताकि वापस से लिखेंगे तो शायद फिर कुछ समझ में आए. रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट में पिछले कॉन्सेप्ट से जो डिफरेंस आ रहा है वो क्या है कि इंडिया में सर क्या है, रियल एस्टेट का जो कॉन्सेप्ट है उसका एक तरीके से कॉर्पोरेटाइजेशन नहीं हुआ या उसका मार्केटिंग नहीं हुआ जिस तरीके से उसको मार्केट कर सकते हैं. कि मान लीजिए किसी के पास में मुंबई में बहुत बढ़िया लोकेशन पर जाकर के बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स के अंदर कोई 4000 स्क्वायर फीट एरिया है, 40000 स्क्वायर फीट एरिया है और उसकी वैल्यू करोड़ों रुपए में आती है, तो एज एन इंडिविजुअल वो उसके ऊपर कमा रहा है या कोई कंपनी इन्वेस्टमेंट करके कमा रही है, कंपनी उसमें शेयर्स लाना चाहती है कि पीपल अदर कुड ऑल्सो इन्वेस्ट इन टू दैट, एंड बिल्डर कम्युनिटी वुड ऑल्सो लाइक कि उनके पास में बहुत बड़ी लैंड पड़ी है या बहुत बड़ा कोई रियल एस्टेट का प्रोजेक्ट है जिसको वो लेट आउट कर सकते हैं किसी बड़ी कंपनी इंफोसिस को, TCS को, और उस रेंटल को, रेंटल इनकम को बहुत सारी जगह तक पहुंचाना है. तो वो कॉन्सेप्ट को लेकर के आए सर रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट से. अब रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट भी सर दो तरीके से मेरी ओपिनियन में काम कर सकता है. क्या, एक वो किसी SPV में जो ऑलरेडी रेंटल इनकम कमा रहा है उसमें शेयर खरीद ले, और दूसरा सर वो सीधे कोई रियल एस्टेट प्रोजेक्ट, REP मैंने नाम दे दिया, रियल एस्टेट प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट कर दे सर. अगर वो रियल एस्टेट प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करता है सर तो उसको कुछ नहीं आना, रेंट आना है. और अगर सीए साहब इसमें इन्वेस्टमेंट करेगा तो देन इन दैट केस उसको फिर डिविडेंड आएगा या इंटरेस्ट आएगा. जो इन्वेस्टर होगा इधर सर इस SPV का, ठीक है, वेंचरिस्ट भी होगा, स्टार्टअप पर्सन भी होगा या बिल्डर होगा. अब क्या होगा सर, इसको तो क्या मिलने वाली है, यूनिट्स. इससे ये रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट पैसा कलेक्ट करेगा, मनी तो इनको फ्लो करेगा और मनी के बदले इनको क्या दे देंगे सर, यूनिट्स. बिल्कुल सेम ट्रीटमेंट है सर, कुछ नहीं. अब हो क्या रहा है सर, एक एक्स्ट्रा इनकम निकल करके आ गई सर रेंट की, एक एक्स्ट्रा इनकम निकल करके आ गई रेंट की. अभी आपने मेरे साथ में क्लॉज पढ़ा, आइएगा सर जरा सेक्शन 10 पर. सेक्शन 1023 FCA सुनिएगा सर, एनी इनकम ऑफ अ बिजनेस ट्रस्ट बीइंग अ रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट बाय वे ऑफ रेंटिंग और लीजिंग और लेटिंग आउट एनी रियल एस्टेट एसेट ओन डायरेक्टली बाय सच बिजनेस ट्रस्ट. अब बिजनेस ट्रस्ट को परमिशन दे दी कि सीधे रियल एस्टेट प्रोजेक्ट में ही इन्वेस्टमेंट कर दे, तो सर बिजनेस ट्रस्ट अगर सीधे रियल एस्टेट के अंदर प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करेगा तो बाय डिफॉल्ट उसको क्या इनकम आनी है सर, लीजिंग की इनकम आनी है रेंटल की. ये रेंटल इनकम 1023 FCA से आपने जाकर के देख लिया कि बोला साहब ये चीज जाकर के इन्होंने एग्जम्प्ट कर दी. अब ये जो पर्टिकुलर इनकम एग्जम्प्ट हुई सर, ये भी तो बटेगी, इसको क्या क्या मिलना है सर. अब एक इसको मिलेगा सर फिर से डिविडेंड. डिविडेंड तो कैसे है जब रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट ने शेयर्स में इन्वेस्टमेंट कर दिया. या इसको क्या मिलेगा सर, डेट ओरिएंटेड है तो इंटरेस्ट, और इसको क्या मिलेगा सर, कैपिटल गेन, और क्या मिलेगा सर, रेंट.
फिर पास थ्रू स्टेटस हो गया, पास थ्रू स्टेटस हो गया यानी रेंटल इनकम इसके हाथ में एग्जम कर दी, तो ये रेंटल इनकम किसके हाथ में, सेम हेड में टैक्सेबल हो जाएगी हाउस प्रॉपर्टी में इन द हैंड्स ऑफ इन्वेस्टर। तो कोई नई बात नहीं है सर। बिफोर दिस बजट दैट इज फिनेंस एक्ट 2015, फिनेंस बिल 2015, रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट की रेंटल इनकम एग्जम नहीं थी। तो रेंटल इनकम एग्जम नहीं होने से रियल इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट का कॉन्सेप्ट अपनी शेप नहीं ले पाया, उस शेप को देने के लिए अमेंडमेंट लाने की जरूरत थी। इसलिए सर ये जो क्लॉज आपने मेरे साथ में पढ़ा 1023 FCA, आप देखेंगे तो नीचे लिखा है बीइंग इंसर्टेड बाय द फाइनेंस एक्ट 2015, कि फाइनेंस एक्ट 2015 ने ये बात क्लैरिटी से दे दी सर कि रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट की रेंटल इनकम भी क्या हो जाएगी सर, एग्जम्प्ट हो जाएगी। अब मैं बात अगर आपसे इससे आगे जाकर कर लूं कि सर एसपीवी के इन्वेस्टर को यूनिट्स के बदले कोई पर्टिकुलर नोशनल गेन या लॉस हुआ, क्या मैट लगेगा क्या उसके ऊपर? नहीं लगेगा। रियल गेन या लॉस जब होगा उस दिन मैट लगेगा। अगर मैं ये बोलूं इस यूनिट होल्डर ने फर्दर ये यूनिट्स बेची और सब्जेक्ट टू एसटीडी हुआ, तो सर लॉन्ग टर्म है तो 1038 चलेगा और शॉर्ट टर्म है तो सर सेक्शन 111 में 15% लगेगा। ऐसे ही सर ये भी इन्वेस्टर है, आपको कैसे प्रोपोर्शनल इनकम डिस्ट्रीब्यूट करनी है वो मैंने सिखाई दिया। यहां मैं कह ही देता हूं सर कि इस यूनिट होल्डर को यदि एसटीडी बेस लॉन्ग टर्म होगा 1038 सर, शॉर्ट टर्म होगा तो देन इन दैट केस 111 15% टैक्सेशन लगना है। बस सिंपल सर, अपने पास में रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट का भी मामला यहां पर खत्म हुआ। अब मैं चलता हूं सर इन्वेस्टमेंट फंड पर। अब ये तीसरा टेक्निकल लेवल है सर इसमें, ठीक है। एक हमने सीखा इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट, दूसरा हमने सीखा सर रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट, और तीसरा सर अब जो आ रहा है वो आ रहा है इन्वेस्टमेंट फंड। अब ये इन्वेस्टमेंट फंड के लिए एक नया चैप्टर आ गया सर 115UB। आइएगा सर 115UB डिस्कशन करते हैं। चलिए देखिए एक क्वेरी है, मैं उसको सॉर्ट आउट कर देता हूं। अगर एसपीवी यूनिट होल्डर को, एसपीवी यूनिट होल्डर को रेंट दे देवे, ठीक है, तो क्या वो रेंट का टैक्सेशन का क्या मामला होगा, वो एक चीज थोड़ी सी क्वेरी में आ गई। जरा समझिए सर, मैंने आपको बोला एसपीवी क्या देगी, एसपीवी तो अपने शेयर देगी या लोन ले लेगी और लोन के बदले डिवेंचर या बॉन्ड दे देगी, और जो रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट है, ठीक है, वो क्या कर रहा है, इनके शेयर खरीद रहा है या इनको लोन दे रहा है। ये जो इनकम इसको देगा वो रेंट नहीं आ रही है। अब क्या आ रही है सर, वो इनकम या तो डिविडेंड आएगी या इंटरेस्ट आएगा। डिविडेंड और इंटरेस्ट है तो इंटरेस्ट तो ऑलरेडी ऊपर एग्जम कर दिया 1023 FC में, डिविडेंड वैसे ही 1034 के अंदर एग्जम चला जाता है। अब बचा क्या सर अपने पास में, वो ये REIT खुद से रियल एस्टेट प्रोजेक्ट में लगा दे और वहां से रेंट कमा ले। अगर REIT खुद से रियल एस्टेट प्रोजेक्ट में लगाती है और रेंट कमाती है तो फर्दर वो डिविडेंड नहीं कहलाएगा क्योंकि CGT नहीं लग रहा, वो चीज रिसिपिएंट के हाथ में क्या कहलाएगी सर, दैट विल बी ट्रीटेड टू बी रेंट। माइंड यू सर, नीदर इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट नॉर REIT इज सपोज टू प्रोवाइड फॉर CGT एट द टाइम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम बिकॉज पास थ्रू स्टेटस हैज बीन प्रोवाइडेड। पास थ्रू स्टेटस में सर वो इनकम सीधे किसके हाथ में जा रही है, इन्वेस्टर की इनकम मानी जा रही है और इन्वेस्टर के ही हाथ में जा रही है। ओके, अब मैं चलता हूं सर एक बार 115UB पर, चैप्टर 12FB, नया चैप्टर ही आ गया सर, टैक्स ऑन इनकम ऑफ इन्वेस्टमेंट फंड एंड इट्स यूनिट होल्डर। अब सर ये AIF क्या है, बेसिकली जो बिजनेस ट्रस्ट का कॉन्सेप्ट है वो मोर टुवर्ड्स कॉर्पोरेट साइड, लेकिन SME सेक्टर में बहुत सारी एंटिटीज नॉन कॉर्पोरेट फॉर्मेट में भी है, तो वो नॉन कॉर्पोरेट फॉर्मेट को भी इन्वेस्टमेंट चाहिए और वो इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट फंड के फॉर्मेट के अंदर आएगा। बात लगभग वैसी है लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस है जिस पर मुझे चर्चा करनी है। मैं पहले पढ़ता हूं सर फिर उस बात पर आऊंगा। Notwithstanding एनीथिंग कंटेन्ड इन एनी अदर प्रोविजन ऑफ दिस एक्ट सब्जेक्ट टू प्रोविजन ऑफ दिस चैप्टर एनी इनकम accruing और arising टू और received by अ पर्सन being a यूनिट होल्डर ऑफ एन इन्वेस्टमेंट फंड आउट ऑफ इन्वेस्टमेंट मेड इन इन्वेस्टमेंट फंड shall be chargeable to income tax in the same manner as if it were the income accruing or arising to or received by such person had the investment made by the investment fund been directly made by him. वो इनकम भी सर पास थ्रू स्टेटस में आ गई, किसके हाथ में सीधे डाल दी वो इनकम, यूनिट होल्डर के हाथ में डाल दी, इन्वेस्टमेंट फंड के हाथ में नहीं। आगे सुनिए, वेयर इन एनी प्रीवियस ईयर नेट रिजल्ट ऑफ कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम ऑफ इन्वेस्टमेंट फंड विदाउट गिविंग इफेक्ट टू प्रोविजन ऑफ 1023 FBA is a loss under any head of income and such loss cannot be
or is not wholly so set off against the income under any other head of income of the said previous year, then such loss shall be allowed to be carried forward and set off by the investment fund in accordance with provision of chapter 6, and such loss shall be ignored for the purpose of subsection 1. फिर टेक्निकल मामला है सर, इस पर अभी चर्चा करूंगा. सबसेक्शन 3 पर आगे बढ़ने से सर, एक बार मेरे पास मेरे साथ में आइएगा 1023 FBA पर सर. 1023 FBA सुनिएगा सर, ये दो क्लॉजेज हैं सर, 1023 FBA और 1023 FBB. ये सर इन्वेस्टमेंट फंड के रिलेशन में आए. FBA बोलता है सर, एनी इनकम ऑफ एन इन्वेस्टमेंट फंड अदर देन इनकम चार्जेबल अंडर द हेड PGB. एनी इनकम ऑफ एन इन्वेस्टमेंट फंड अदर देन इनकम चार्जेबल अंडर द हेड PGBP. ये क्या कहना चाह रहा है सर, इन्वेस्टमेंट फंड की कोई भी इनकम जो PGBP के अलावा होगी वो एग्जम्प्ट होगी. लेकिन PGBP सर एग्जम्प्ट नहीं है, ध्यान दीजिए सर, PGBP इनकम एग्जम्प्ट नहीं है. क्या एग्जम्प्ट कर रखा है सर, PGBP के अलावा. आगे सुनिए सर, इनकम रेफर टू इन 115UB accruing or arising to or received by a unit holder of an investment fund being that proportion of income which is of the same nature as income under the head PGBP. अब सर FBA और FBA को अपन प्रैक्टिकली जमाने का कोशिश करते हैं, जरा समझिए सर. इफ आई पुट अप अ सिचुएशन अंडर विच आई से एक इन्वेस्टमेंट फंड बना सर, और ये इन्वेस्टमेंट फंड ने कोई बिजनेस टेक ओवर किया और इसमें सर इन्होंने 10 करोड़ पंप इन किए. ये 10 करोड़ रुपए के लिए सर इन्होंने 5 यूनिट होल्डर बनाए, 2-2 करोड़ के, ठीक है, 2 करोड़ 2 करोड़ 2 करोड़ 2 करोड़, 5 जनों को इकट्ठा किया, बोला यार ये वाला बिजनेस करेंगे. इन्वेस्टमेंट फंड ने किसी के अंदर कोई पर्टिकुलर प्रोजेक्ट लगाया. अब ये इन्वेस्टमेंट फंड ने सर जब 10 करोड़ रुपए कमाए, ये सीधे बिजनेस से कमाई, ये कौन सी इनकम हो गई सर, PGBP. अगर ये PGBP इनकम हो गई सर, तो क्या ये इन्वेस्टमेंट फंड के हाथ में एग्जम्प्ट है या टैक्सेबल है? टैक्सेबल है सर. क्या है सर, ध्यान से बोलिएगा, टैक्सेबल है. यदि इसके हाथ में टैक्सेबल हो गई सर, तो इसने टैक्स दे देना है. मान लीजिए सर 3 करोड़ रुपए टैक्स दे दिया, बच गया सर कितना, 7 करोड़ 7 करोड़ बटे 5 करोड़, ठीक है, कितना बच गया सर, 41 41 41, ठीक है, इन सबको 41 41 मिल जाएगा, लेट से इनके इन्वेस्टमेंट पर, ठीक है. मैंने अभी ये नहीं बोला कि कितना कमाया, ये तो हुआ 10 करोड़ रुपए लगाए, लेट से 10 करोड़ पर सर इन्हें 1 करोड़ रुपए कमाया, तो वो 1 करोड़ रुपए जब ये बांटेंगे, तो 1 करोड़ में से सर पहले तो ये क्या कर देंगे, इसमें से 30 पैसे टैक्स में एक बार के लिए मान रहा हूं, बचा कितना सर हमारे पास में, 70 पैसे, यानी 70, ठीक है, 70 लाख. ये 70 लाख सर सब में बचेंगे, तो कितने कितने लाख बच गए, 14 14 लाख, ये 14 लाख रुपीज सबके हाथ में एग्जम्प्ट हो गए. किस क्लॉज की वजह से एग्जम्प्ट हुए सर, फिर बोलिएगा, 1023 FBB, 1023 FBB सर, टेक्निकली कर लीजिए ताकि आपको बाद में दिक्कत नहीं आएगी इस बात को समराइज करने में. मैं 1023 FBB से रेफरेंस ले रहा हूं. और ये बिजनेस ट्रस्ट के हाथ में तो अभी इनकम टैक्सेबल हो गई, ये टैक्सेशन सर 115UA में रेट मिलेगी अभी आपको. वो रेट क्या बोलता है सर, अगर ये पर्टिकुलर इन्वेस्टमेंट फंड एक LLP या कंपनी फॉर्मेट में है, तो 30% रेट लगती है, फर्दर सरचार्ज एजुकेशन से SHG-C. और अगर ये कोई और एंटिटी है, जैसे AOP या ट्रस्ट कॉन्सेप्ट में चल रहा है, तो देन इन दैट केस MMR, मैक्सिमम मार्जिनल रेट. MMR क्या होती है सर, इंडिविजुअल की हाईएस्ट स्लैब रेट प्लस हाईएस्ट सरचार्ज रेट प्लस एजुकेशन सेस SHG-C. अब मैं थोड़ा सा सर इस एग्जांपल को व्यापक कर रहा हूं, अब फिर समझिएगा, अब फिर बोल रहा हूं सुनिएगा, अब फिर सुनिए सर. मान लीजिए इन्वेस्टमेंट फंड के पास आए सर 20 करोड़ रुपए, फिर वही 5 इन्वेस्टर सर, पांचों ने कितने करोड़ रुपए दे दिए सर, 4 4 करोड़, 4 4 4 and 4. अब ध्यान से समझना सर, ये एग्जांपल आपको काम आएगा, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू ये नजरिया हो सकता. इसमें से सर इन्होंने क्या किया, 10 करोड़ रुपए तो एक वेंचर खेल लिया, और बाकी 10 करोड़ रुपए अभी इन्होंने इन्वेस्टमेंट फॉर्मेट में लेट से इंटरेस्ट के लिए रख दिए, इंटरेस्ट बेस्ड अर्निंग कर ली इसकी, कि कहीं पर इनको कोई वेंचर आइडेंटिफाई करने थे, जब तक नहीं किया, इनको अच्छी इंटरेस्ट रेट मिल रही थी, इन्होंने इंटरेस्ट इनकम कमा ली. अब समझना सर, ये 10 करोड़ रुपए इधर लगाए, 10 करोड़ इधर, मान लीजिए सर इस पर इनको जो रिटर्न आया है, वो रिटर्न वो 1 करोड़ यहां पर आ गया, और इंटरेस्ट इनकम लेट से सर 1.5 करोड़ रुपए आ गई. अब हम दोनों को सीख रहे हैं कि सर दोनों को हमें कैसे लेकर के आगे जाना. टैक्स जो लगेगा सर वो बिजनेस इनकम पर लगेगा, माइंड यू सर, आई से दिस इज PGBP एंड दिस वुड बिकम अदर सोर्स. इस पर सर इस 1 करोड़ पर इनको टैक्स देना पड़ेगा, कितना टैक्स देना पड़ेगा सर, एक बार के लिए 30%,
फाइनल रेट आप निकाल लेंगे। ये जब 30% टैक्स इधर दे देगा तो इनको सर वही 70 जो अमाउंट हमारे पास में आई थी कितने लाख, इनको सर जब ये अमाउंट मिल रही है, अमाउंट का नेचर ए और बी, पहले ए का नेचर तो सर क्या है पीजीबीपी इनकम और दूसरे का नेचर क्या है सर अदर सोर्स, 14, 14, 14, 14 एंड 14 वुड गो एग्जम्प्ट। और ये तो सर कुछ नहीं है, तो पार्टनरशिप फर्म का टैक्सेशन है। जरा समझना सर, ये पार्टनरशिप फर्म, जरा आप सरल तो देखें सर क्या चीज है। पार्टनरशिप फर्म ऑलरेडी पार्टनर को प्रॉफिट का जो डिस्ट्रीब्यूशन करती है वो पार्टनर्स के हाथ में एग्जम जाता है, ये क्या हो रहा है सर, प्रॉफिट्स का ही तो डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, हेंस इट इज एग्जम, लॉजिकली क्लियर। अब करते हैं सर बात इसकी, इस पर सर दे दिया पास थ्रू स्टेटस, इस पर जब पास थ्रू स्टेटस दे दिया तो देन इन दैट केस अब मैं इसको और थोड़ा सा पहले तो सिंपल ले लेता हूं कि ये जब पास थ्रू स्टेटस दे दिया तो आगे एक सेक्शन इंसर्ट कर दिया सर 194 LBB, वो ये कहता है जी कि जब ये इनको इंटरेस्ट देगा ठीक है तो देन इन दैट केस इनसे 10-10% का टीडीएस काट लेगा, और ये इंटरेस्ट कितना देगा सर, तीनों को 30-30 लाख रुपए का इंटरेस्ट दे देगा, ये 30-30 लाख रुपए तीनों के हाथ में क्या हो जाएंगे सर, टैक्सेबल। अब मुझे अगर कोई कह दे इन पांचों के हाथ में 30-30 लाख टैक्सेबल, अब अगर मुझे कोई कह दे यार इसने 1.5 करोड़ नहीं बांटा, इसने मात्र 1 करोड़ ही बांटा इंटरेस्ट में से, तो ठीक है सर मैं प्रोपोर्शनेट कैलकुलेशन कर दूंगा। बात आ गई समझ में सर, जो REIT में कर रहा था या इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट में कर रहा था वही तो ट्रीटमेंट है। केवल इतनी सी बात है सर कि वहां पर जो इनकम टैक्सेबल हो रही थी REIT में रेंटल इनकम को भी एग्जम्प्ट कर दिया ठीक है, लेकिन यहां पर सर बिजनेस इनकम को टैक्स कर रखा है 115 UA में। और UB में जो बेसिक डिफरेंस है वो ये है कि 115 UA में ठीक है जो इंटरेस्ट इनकम आ रही है, जो डिविडेंड इनकम आ रही है, जो कैपिटल गेन इनकम आ रही है उसके पास थ्रू स्टेटस दे रखे, लेकिन यहां पर सर बिजनेस इनकम का पास थ्रू स्टेटस नहीं दे रखा पर अदर इनकम का पास थ्रू स्टेटस दे रखा। और यदि अदर इनकम का पास थ्रू स्टेटस है तो सर 194 LBB में उस पर टीडीएस लगेगा 10% की रेट से। यह सेक्शन 194 LBB भी अपन ने साथ के साथ कर लिया, हो गया बात समझ में सर ठीक है। दिस इज हाउ दिस ट्रीटमेंट इज रिलेवेंट फॉर अस। तो ये चीज सर 115 UB में काम आएगी सर। सब सेक्शन 3 और पढ़ लेता हूं, 3, 4, 5 जरा देखिए सर एक बार 115 UB। देखो इसको बेटा कितने आएगा, इसको आया 44 में से क्या बोलेगा जी 14 तो मेरे हाथ में टैक्सेबल ही नहीं है, तो टैक्सेबल कितना है 30। अब इस पर जो रेट लगती है उस रेट से टैक्स दे दे, 10% टीडीएस तो है ही, टीडीएस का क्रेडिट तो मिलना ही है, इसमें डाउट ही नहीं। सुनिए सर सब सेक्शन 3, इनकम पेड और क्रेडिटेड बाय इन्वेस्टमेंट फंड शैल बी डीम्ड टू बी ऑफ द सेम नेचर एंड इन द सेम प्रपोर्शन इन द हैंड्स ऑफ द पर्सन रेफर्ड टू इन सबसेक्शन 1 एज इट हैड बीन रिसीव बाय और हैड एक्रूड टू और अराइजन टू द इन्वेस्टमेंट फंड ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर सब्जेक्ट टू प्रोविजंस ऑफ सबसेक्शन 2। टोटल इनकम ऑफ इन्वेस्टमेंट फंड शैल बी चार्ज टू टैक्स। सर रेट आ गई, ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू सर 115 UB इंपॉर्टेंट सेक्शन है, ध्यान रखिएगा। एट द रेट और रेट स्पेसिफाइड इन द फाइनेंस एक्ट of the relevant year where such fund is a company or firm and at maximum marginal rate in any other case। बस यहां तक का केस अपने लिए रिलेवेंट है सर, ये ध्यान रखिएगा। मैं इससे आगे चलता हूं सर 115 JB के बाद में नेक्स्ट सेक्शन आइए सर 132B। अब मैं सर जा रहा हूं असेसमेंट प्रोसीजर पर ठीक है, बहुत ज्यादा खास अमेंडमेंट नहीं है, बहुत लाइटर साइड पर है। जिसमें अमेंडमेंट है सर वो है ITSC, उस पर मैं चर्चा करूंगा आपके साथ डिटेल में। ये जो क्विकली डील करने के मैटर है सर 132B में इन्होंने क्या बोला सर, 132B इज द सेक्शन विच सेज व्हाट कैन बी एडजस्टेड अगेंस्ट द सीज्ड एसेट्स। सो 132B सेज एनी एग्जिस्टिंग लायबिलिटी टू बी डिटरमाइंड ऑन कंप्लीशन ऑफ सेक्शन 153 ए सर्च असेसमेंट फॉर 6 ईयर and the liability for the year in which search has been itself conducted and the liability for which the assessee is in default or treated to be deemed to be in default. What was not specifically there was that if the assessee has gone into ITSC, aur sir search ke case mein zyada tar mamle ITSC tak pahunchte hain, if an assessee has approached to the ITSC then ITSC during the course of procedure before it may do the variation in the income of the assessee and due to such variation the tax liability may get enhanced.
such enhanced tax liability may also be adjusted against the seized assets which are already under the seizure as per the provision of section 132 b. clearly this is the message, nothing else. ke 132 b mein 242 c ke application ko aur inhone cover kar liya ke seized assets ka application सेटलमेंट के अगेंस्ट में खड़ी होने वाली लायबिलिटी के लिए भी एडजस्टमेंट करने में किया जा सकता है. क्लैरिटी नहीं थी, वो क्लैरिटी यहां पर प्रोवाइड कर दी. नेक्स्ट चलता हूं सर इसके बाद में. नेक्स्ट है सेक्शन 151. मैं सर 139(1) में भी कुछ अमेंडमेंट है, खास नहीं है. मैं चल सर सीधे जा रहा हूं आपके साथ में सेक्शन 151. देखिए सेक्शन 151 बोलता है सर, बिफोर इशूइंग अ नोटिस अंडर सेक्शन 148 फॉर इनकम एस्केप्ड असेसमेंट अंडर सेक्शन 147, it has to be ensured that the prior sanction under section 151 is obtained. This prior sanction of section 151, the procedure thereof has been changed. What has been simply provided now is, if within 4 years from the end of relevant assessment year an assessment is being reopened, you have to take the prior permission of the joint commissioner, and if after 4 years the assessment is being reopened, you have to take the prior permission of chief commissioner or commissioner. Now I have used the term reopened. Reopened means already are completed. So what if there is no assessment which has already been completed, and this is the first 147 which is happening within 147, within 4 years or after 6 years? Let me come to the provision of section 151. आइएगा सर मेरे साथ में section 151 पर. मैं चर्चा करता हूँ इसकी section 151. केवल एक चीज उसमें subsection 1 read करूँगा, अपने आप बात clear हो जाएगी. Sanction for issue of notice, section 151. No notice shall be issued under section 148 by the AO after the expiry of period of 4 years from the end of relevant assessment year, unless the principal chief commissioner or chief commissioner, principal commissioner or commissioner is satisfied on the reason recorded by the AO that it is a fit case for issue of such notice. Nothing like recomputation has been used. Therefore, 4 साल बाद किसी का भी असेसमेंट खुल रहा है, चाहे री असेसमेंट खुल रहा है, परमिशन चीफ कमिश्नर या कमिश्नर लेवल पर चाहिए.